मौसम है गर्मी का तो जरूरत है एसी का। आइए देखते हैं कौन सा बेहतर रहेगा, 5 स्टार और 3 स्टार। 3 स्टार में बिजली की खपत 747 वाट और 5 स्टार में बिजली की खपत 554 वाट। वैसे फर्क क्या पड़ता है? 3 स्टार वाले एसी का जो मंथली कॉस्ट आएगा वो आएगा लगभग 1000 रूपए और 5 स्टार वाले का 750। इसमें 250 रूपए का बचत। पूरे साल में देखा जाए तो 3000 रूपए का बचत। 3 स्टार वाले का दाम रहता है 30,000 और 5 स्टार वाले का 33,000। वैसे देखा जाए तो खरीदने वाला 3000 एक साल में ही सेविंग हो सकता है और 10 साल में पूरा के पूरा 30,000 रूपए बच जाएंगे। तो फर्स्ट लो।